फ्रेंड्स, आज मैं ये साउंड किंग एम्पलीफायर का जो पावर चैनल 100 वाट प्लस 100 वाट है, इसका साउंड टेस्ट करेंगे। और इसमें मैंने 8 इंच 150 वाट का लोड दिया हूँ पावर चैनल पे, यानी 300 वाट लोड मैं ये 200 वाट एम्पलीफायर पे दे रहा हूँ। तो चलिए साउंड टेस्ट को एक बार सुन लेते हैं। तो फिर से आपने सुना इसका साउंड टेस्ट। और भी वॉल्यूम है, मैं बढ़ा सकता हूँ, लेकिन इसी पे टेस्ट किया हूँ। और आप सबको इसका साउंड कैसा लगा ज़रूर बता के जाइएगा। और मेरा इस छोटी सी यूट्यूब चैनल SK इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ ये एम्पलीफायर अगर आपको चाहिए वो भी मेरे पास अवेलेबल है, तो मेरे साथ कॉन्टैक्ट कीजिएगा। थैंक यू।